सो वेलकम टू मोटर रिव्यूज। बस कुछ ही दिनों में क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन को लॉन्च कर दिया जाएगा भारत में। 1 सितंबर को इसे ऑफिशियली रिवील कर दिया जाएगा रॉयल एनफील्ड की तरफ से। बट उससे पहले आज एग्जॉस्ट कंपैरिजन करेंगे रॉयल एनफील्ड क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन एंड होंडा हाइनेस CB 350। इन दोनों का एग्जॉस्ट सुनेंगे एंड फाइंड आउट करेंगे कौन सा एग्जॉस्ट बेटर है। एंड आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर ये बताएं कि किसका आपको एग्जॉस्ट बेटर लगे इन दोनों में से। तो पहले सुनिए होंडा हाइनेस CB 350 का एग्जॉस्ट। एंड अब फाइनली आप सुनिए क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन का एग्जॉस्ट। बट पर्सनली इन दोनों में से मुझे क्लासिक 350 नेक्स्ट जनरेशन का एग्जॉस्ट बेटर लगा है। एंड आपको किसका बेटर एग्जॉस्ट लगा है दोनों में से, कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर ये बताएं। तो आज के लिए बस इतना ही। आज के रिव्यू को हम इधर ही वाइंड अप करते हैं।